ઉત્તર પ્રદેશના ઉર્જા અને શહેરી વિકાસ મંત્રી અરવિંદ કુમાર શર્માએ અમદાવાદના પ્રયાગરાજ મહાકુંભ બે હજાર પચીસ માટે રોડ શોનું નેતૃત્વ કર્યું દિવ્ય ભવ્ય અને ડિજિટલ રૂપે ઉન્નત મહાકુંભનું આયોજન કરવાના માટે ઉત્તર પ્રદેશ સરકાર પ્રતિબદ્ધ છે ઉર્જા અને શહેરી વિકાસ મંત્રી મહાકુંભ ઉર્જાની એકતામાં વિવિધતાનું શાશ્વત અને સામૂહિક પ્રખ્યાન છે શર્મા શુદ્ધ પીવાના પાણીની વ્યવસ્થા એકીકૃત નિયંત્રણ કમાન્ડ સેન્ટર સ્થાપિત ચુમાલીસ ઘાટો સહિત રિવરફ્રન્ટ પર ફૂલોની વર્ષા માટે આયોજન કરાયું છે ઉર્જા અને શહેરી વિકાસ મંત્રી ઉર્જા અને શહેરી વિકાસ મંત્રીએ વધુમાં કહ્યું મહાકુંભમાં ઉપસ્થિત યાત્રિકોની સંખ્યાને આધુનિક ટેકનોલોજીનો ઉપયોગ કરીને અસરકારક રીતે સાંભળવામાં આવશે

एक बहुत ही अद्वितीय अनुभव होने वाला है लाइफ टाइम एक्सपीरियंस रहने वाला है मैं यहाँ गुजरात आकर सबसे पहले तो मैं गुजरात की धरती को नमन करता हूँ गुजरात के लोगों को नमन करता हूँ भगवान सोमनाथ भगवान नागेश्वर भगवान द्वारकाधीश को नमन करता हूँ और सभी लोगों को प्रयाग में उत्तर प्रदेश में आयोजित होने वाले महाकुंभ 2025 का हार्दिक आमंत्रण देता हूँ कल हम लोगों ने गुजरात के माननीय राज्यपाल जी माननीय मुख्यमंत्री जी को अपने माननीय मुख्यमंत्री जी का आमंत्रण पत्र कुंभ के लिए दिया और उसी के साथ गुजरात की पूरी जनता को हम लोगों ने आमंत्रित किया है आज आप सब मीडिया के मित्रों के मार्फत मैं गुजरात की जनता को कुंभ के लिए महाकुंभ के लिए आमंत्रित कर रहा हूँ आप आवए एक बहुत ही दिव्य और भव्य कुंभ का आप के आप साक्षी बनेंगे हेरिटेज है और इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज में स्थान दिया गया है ऐसे जगह पे इस बार का जो महाकुंभ है वो पिछले सभी कुंभ अर्धकुंभ और महाकुंभ से बड़ा होने वाला है पिछले कुंभ की मैं बात करूं तो 2019 में अर्ध में हुआ था 2013 में महाकुम्भ हुआ था उन सब से भी डेढ़ गुना दो गुना लोग इस बार आने वाले हैं हम लोगों का अनुमान है कि लगभग कुंभ के दिनों में जो तेरह जनवरी से शुरू होकर के छब्बीस फरवरी तक चलने वाला है उन दिनों में लगभग एक करोड़ लोग रोज संगम संगम क्षेत्र में कुंभ के मेला क्षेत्र में रहेंगे उन सब के रुकने की नहाने की खाने की पीने की शौचालय की सारी व्यवस्थाएं की गई हैं। शर्मा जी के साथ आर्य मुख्यमंत्री जी को आधार्य राज्यपाल जी को उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से मुख्यमंत्री की ओर से आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से और उनके माध्यम से पूरे गुजरात को यह निमंत्रण देने का अवसर हम सबको मिला निश्चित रूप से प्रधानमंत्री जी के पंचमंत्र हैं उनमें विरासत पर गर्व तो निश्चित रूप से कुंभ का स्नान हमारे लिए हमारे प्रदेश के लिए हमारे देश के लिए एक बड़ी विरासत है और विरासत